الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے آپ سب خیر واپس سے ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو اپنی عافیت میں خیر میں بھلائی میں رکھے. انشاءاللہ دعا کرتے ہیں اور کلاس کو شروع کرتے ہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربنا زدنا علما اللہم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم. مجھے امید ہے کہ آنے سے پہلے آپ سب نے اپنی نیتوں کا جائزہ لیا ہوگا. اللہم اجعل عملی کلہ صالحا واجعلہ لوجہک خالصا ولا تجعل لأحد فیہ شیئا. اللہم اصلح نیتنا وذریاتنا وزوجنا. اللہم آمین. الحمدللہ ہم قرآن کا جو حق دیکھ رہے تھے کہ قرآن کے کون کون سے حقوق ہیں, اور الحمدللہ ہم نے اب تک 4 حقوق کی بات کر لی ہے جن کے بارے میں ہم دیکھ چکے ہیں. حق تلاوت ہی, حق و حفظ دیکھا, حق و تدبر دیکھا اور حق العمل دیکھا. تو یہ چاروں جو قرآن کے حقوق ہیں وہ ہم دیکھ چکے ہیں. آج ہم جس چیز پہ بات کریں گے وہ ہے حق التبلیغ, یعنی تبلیغ کرنا پانچواں جو اس کا حق ہے. تو انشاءاللہ جب ہم انشاءاللہ عمل کے قابل ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتا ہے, تو پھر ہم ایک نئے سٹیپ پر موو آن ہو جاتے ہیں. وہ ہوتا ہے حق التبلیغ, تبلیغ کرنا. اور جتنا بھی علم حاصل ہو جائے اس کو کیا ہے, آگے پہنچانا. ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال بلغوا عنی ولو آیا. اللہ اکبر. اور کیا کہا, وحدثوا عن بنی اسرائیل ولا حرج ومن کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. بہت اہم اور بہت پاورفل حدیث ہے اور صحیح حدیث ہے. سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرا پیغام لوگوں کو پہنچاؤ اگرچہ وہ ایک آیت پر مشتمل ہو. یعنی ایک آیت اگر آپ نے سیکھی, آپ کو سمجھ آ گئی, آپ اس کی تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں, آپ اس کو سمجھتے ہیں, غور و فکر کرتے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عمل کی توفیق دی, آگے پہنچائیے اگرچہ وہ ایک آیت پر مشتمل ہو. اور بنی اسرائیل سے جو واقعات سنو انہیں بھی بیان کرو, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اچھا, بنی اسرائیل سے جو واقعات سنو انہیں بھی بیان کرو. دیکھیے بنی اسرائیل کے جو واقعات جو کہ
जो भी उनकी किताबों में है, तो आपको पता है कि जो सही वाकयात है ना, यानी जो अब तो बहुत कुछ तरमीम हो गई है, चेंजेस हो गई है ना, तो वो चीज़ जो कि कुरान और सुन्नत से नहीं टकराएगी, तो इंशाल्लाह बनी इसराइल की वो बातों को भी ले लिया जाएगा। यानी वाकयात, ऐसे वाकयात जिसमें सबक है, जैसे आपने बनी इसराइल के एक शख्स का वाकया देखा था ना, जिसने 99 कत्ल किए थे, और फिर कैसे अल्लाह ताला ने उसका फैसला किया ना, तो ऐसे वाकयात जिसमें जैसे कहा जाए सबक आमोज, जिसके जरिए से इंसान वाकई सही मानों में गुनाहों को छोड़कर अल्लाह की तरफ रुजू करे, तो ऐसे वाकई सबक के लिए लिए जा सकते हैं। क्योंकि आजकल तो बहुत सारी ऐसी चीजें आपको पता है कि किताबों में उनकी ऐड कर दी गई हैं, कि जो कि जिसका जो मूसा अलैहिस्सलाम पर जो भी नाजिल हुए उसमें क्या कुछ इन्होंने अपनी मतलब जो भी इनकी बाइबल्स हैं कितनी तरमीम कर दी है ना। और फिर लास्ट में जो अहम बात है कि जो शख्स मुझ पर जानबूझकर झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नम में बना ले। और आज कितना ऐसा होता है ना कि हम जानबूझ के, जैसे कहा जाए ऐसी बाजू का जानबूझ के तो नहीं करते, ला इल्मी की वजह से भी होता है कि हम क्या करते हैं, सुनी सुनाई बातों को आगे फॉरवर्ड कर देते हैं, जबकि हमने उसकी तहकीक नहीं की होती है कि ये वाकई क्या अल्लाह और उसके रसूल की बात है, ये दुरुस्त बात है, ये कुरान और सुन्नत पर मबनी बात है, और जो बात कही जा रही है वो सही है कि नहीं। और बाजू का ऐसा होता है कि बगैर देखे जब हम इस तरह करते हैं, आप सोचिए कितनी दूर तक ये बुराई जाएगी ना, जहां जहां तक लोगों को ये पता चलेगा कि इस अंदाज से ये हदीस है या ये बात है, जबकि उसका ताल्लुक अल्लाह के नबी से नहीं। जैसे हमारी आजकल देखिए कितना मशहूर है ना कि दीन जैसे किसी से बात हो रही थी तो वो कहने लगी नहीं इलम हासिल करो चाहे तुम्हें चीनी क्यों ना जाना पड़ेगी, तो हदीस आती। एक तो कभी समझ नहीं आता कि बेचारे जो लोग ला इलम है तो वो ऐसी हदीसों को हुज्जत बना के आपके सामने रखेंगे जिसके ना सर है ना पैर है, यानी मन घड़क है खुद से बना दी गई ना, और इस अंदाज से कहीं के इलम हासिल करने के लिए कहीं भी चले जाओ कहीं भी भेज दिया जाए। तो असल बात सारी यही है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब सही इंसान को नॉलेज आता है तो फिर इंसान दलील के साथ बात करता है ना, तो वही बात है कि जब कोई इस तरह से मनघड़त हदीसें फॉरवर्ड की जाती हैं जिसका अल्लाह और उसके रसूल से ताल्लुक नहीं होता, तो फिर ऐसी बातों को नहीं करना चाहिए, और अगर कोई जान के करता है तो फिर वो अपना ठिकाना जहन्नुम में बना ले। फिर देखिए कि गज़वा खैबर के मौके पर भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अली रदी अल्लाह अन्हु को झंडा दिया और कहा अल्लाह की कसम फवल्लाहि ला अन यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुल लका मिन अन यकून लका हम्रुन नअम। क्या कहा कि अगर अल्लाह तुम्हारे जरिए से कसम, अगर तुम्हारे जरिए अल्लाह एक शख्स को भी हिदायत दे दे तो वो तुम्हारे लिए सुरख ऊंटों की दौलत से बेहतर है। और अब क्या जो ऊंट हुआ करते थे वो बेहतरीन मता हुआ करती थी ना, उस वक्त की बेहतरीन दौलत थी ना, तो सुरख ऊंटों का मिलना कोई छोटी बात नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह तो ये बता दिया गया कि अगर मेरे और आपके जरिए से कोई अल्लाह की तरफ आ जाता है, कोई हिदायत पा जाता है, तो दरअसल क्या है ये हमारे लिए सुरख ऊंटों की दौलत से बेहतर है। अल्लाह ताला से बस यही दुआ करेंगे कि वाकई हम इंशाल्लाह जो भी अल्लाह ताला हमें लोगों के लिए हिदायत का जरिया बना दे, ताकि हमारे जरिए से लोग अल्लाह की रहमत से हिदायत पाए, हमारी नस्लों के जरिए से लोग हिदायत पाए। फिर आप ये भी देखिए कि कुरान की एक आयत सिखाने का मुसलसल सवाब। अबू मालिक अशजई रहिमहुल्लाह अपने वाले से रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या फरमाया, जिसने अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला की किताब की एक आयत भी सिखाई जब तक इसकी तिलावत की जाएगी इसको इसका सवाब मिलता रहेगा। यानी अगर आप किसी को एक आयत सिखा देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और आप तो सिखाते हैं, आप तो कई लोगों को सिखाते हैं, तो जब तक उस किताब यानी उस आयत की तिलावत करते रहेंगे इंशाल्लाह, तो उसका सवाब आगे से आपको भी मिलता रहेगा, और जो पढ़ने वाला है उसके अजर में भी कोई कमी नहीं होगी।
तो कितना खूबसूरत सौदा है ना कि मुसलसल आप देखें अल्लाह की रहमत से अजर पा रहे हैं। अगर आप किसी को कुछ भी सिखाते हैं तो दुआ कीजिए कि हम जो भी इल्म हासिल करें इल्मन नाफिया हो। और फिर नफा मंद इल्म कब होगा? जब आप सही मायनों में जो आपकी दुनिया और आखिरत दोनों के लिए बेनिफिशियल होगा और आप उसको सिखा कर दुनिया में भी अल्लाह के बंदे बनकर रहेंगे और आखिरत में भी इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको अपनी रहमत से निजात देंगे और अपनी रहमत में मुराद है कि अपनी रहमत से आग से निजात देंगे और अपनी रहमत यानी जन्नत में अपनी रहमत से दाखिल करेंगे। फिर ये देखिए कि जब कुरान पढ़ने के कुछ आदाब होते हैं, ये तो हमने 5 हक पढ़ लिए और इस हक की रोशनी में मैं और आप इस बात को देख लें कि मैं और आप अगर साहिब कुरान है हामिल कुरान है तो मेरा और आपका दर्ज अमल इस कुरान मजीद के साथ कैसा है। फिर कुछ बातिनी आदाब भी हैं ईमान जिसे कहा जाए कुरान पढ़ने के कुछ बातिनी आदाब भी हैं। और वो क्या है कि बातिनी आदाब क्या है वो क्या है? सबसे पहले देखिए ईमान के साथ कुरान पढ़ना। अबू सफर रहीमाउल्लाह से रिवायत है कि वो कहते हैं कि सैयदना हुज़ैफ़ा रदी अल्लाह अन्होंने कहा कि हम वो लोग हैं कि हमें कुरान से पहले ईमान अता किया गया और तुम वो लोग जिन्हें जिन्हें ईमान से पहले कुरान दिया गया। कितना फर्क है ना। देखिए हुज़ैफ़ा रदी अल्लाह अन्हु जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाफिकों के नाम बताए थे ना, आप ये देखिए कि मतलब उन्होंने कितनी गहरी बात कही कि हमें कुरान से पहले ईमान अता किया गया और तुम्हें क्या गया? तुम्हें ईमान से पहले कुरान दे दिया गया। आज हमारे पास ईमान तो था और लेकिन ईमान वो शऊरी ईमान नहीं था जैसे हम कहने को मुसलमान थे ना जिसे कहा जाए, लेकिन जिसे कहा जाए इबादत की ईमानियात की रूह हमारे अंदर अखलाकियात की रूह नहीं थी। और आज जब अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मतलब जब आया तो समझ आ गया कि सुबहान अल्लाह के असल मायने में ईमान होता क्या है। अब देखिए कि मक्का के 13 साल में जो जिस चीज़ पर वर्क किया जा रहा था मक्का के 13 साल के दौर में तो वो किस चीज़ पर वर्क किया जा रहा था? ईमानियात पे वर्क किया जा रहा था। उस वक्त कितने अहकामात नाजिल हुए थे आप सोचिए ना, क्या क्या अहकामात नाजिल हुए थे सिवाय ये कि इबादत में नमाज और ज़कात मतलब ज़कात जैसे सदका वगैरह देने के हवाले से। तो आप देखिए जो फोकस था वो तौहीद पे था ईमान पे था ताकि लोग इंशाल्लाह जम जाएं अल्लाह ताला को एक वाहदहु ला शरीक माने। और जब अल्लाह की मोहब्बत इस दिल में आ जाती है तो आपको पता है कि ईमान आपका कितना ही स्ट्रॉन्ग होता है। अब ऐसे मौके पर जब जिसे कहा जाए शरीयत ऐसे मौके पर जब आप शरीयत साजी करते हैं तो शरीयत साजी करने से क्या हो जाता है शरीयत की वजह से यानी वो एप्लीकेशन आपकी जिंदगी में आसान हो जाती है। तो अल्लाह इंशाल्लाह दुआ कीजिए कि मैं और आप अपने ईमान को मजबूत करने वाले बन जाएं। तो अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता कर दे। इंशाल्लाह हम यहीं पर रुकेंगे और हम इंशाल्लाह मूव ऑन हो जाएंगे अपनी लेसन की तरफ हमारे सूरह अश-शम्स से। अल्लाह ताला हम सबको बाअमल बना दे। सूरह अश-शम्स को देखेंगे और आयत नंबर इंशाल्लाह 10 से लेकर 15 तक को देखेंगे। सब रेडी हैं? कितने लोग हैं? सब रहती हैं इंशाल्लाह। पहले इसका लफ्जी तर्जुमा देखते हैं और फिर इंशाल्लाह इसकी मेमोराइजेशन। आयत नंबर देखिए 10 आयत नंबर 10 को देखिए। वक़द जी वक़द और यकीनन ख़ाबा वो नाकाम व मन दस्सा जिसने दबा दिया उसने कस दबा जुटलाया समूदु समूद ने बीता हुआ है बेवजह अपनी सरकशी के इज़म बासा जब उठा अश है सबसे बड़ा बदबख्श उसका। फ़क़ाला तो कहा लहुम उन्हें रसूलुल्लाही अल्लाह के रसूल ने नाक़तल्लाही ऊटनी है अल्लाह की वसुक़िया है और पानी पिलाना है उसे। फ़कज़्ज़बूहु तो उन्होंने झुटलाया उसे। फ़अक़रूहा फिर पूँछे काट दी उसकी। फ़दमदमा अलैहिम तो हलाकत डाली उन पर रब्बुहुम उनके रब ने बिज़म्बिहिम बेवजह उनके गुनाहों के। फसव्वाहा फिर उसने बराबर कर दिया उसे। वला और नहीं यखाफु वो डरता उक़बाहा उसके अंजाम से।
जब मायने समझ आ जाते हैं ना तो और भी अल्हम्दुलिल्लाह मजा आता है ना पढ़ने में, समझ आती है ना जब आप उसको रिसाइट मतलब आप रेसिटेशन करते होंगे या लाइक मेरा मतलब है कि जब उसको मेमोराइज करते होंगे तो ज्यादा समझ आती है ना। तो बस अल्लाह ताला अमल की तौफीक दे, इंशाल्लाह इन्हीं आयात की रेसिटेशन देखते हैं। सब रेडी हैं? सब साथ साथ करें इंशाल्लाह। ये अक्सर ऐसी ही है ना, ये सालास की जो सूरतें हैं वो अक्सर हमें पहले भी याद होती है ना, तो इंशाल्लाह थोड़ा सा हम उसको साथ साथ अगर हम किसी भी वजह से भूल गए तो हम इंशाल्लाह ऐसे मौके पर इंशाल्लाह याद ये साथ साथ याद कर सकते हैं। ठीक है, चलिए जजाक अल्लाह खैर, इंशाल्लाह सब रेडी, इंशाल्लाह जजाक अल्लाह खैर, इंशाल्लाह शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم عليهم ربهم بذنبهم فسواها عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. الحمد لله رب العالمين. recitation complete हुई इंशाल्लाह अल्लाह ताला बस सही अंदाज में अल्लाह ताला की आयात की तिलावत करने वाला बना दे। इंशाल्लाह थोड़ी सी इसकी तजवीद को देख लेते हैं। आयत नंबर 9 से देखिए, वक़द दाल पे ककला और काफ हैवी रखेगा इंशाल्लाह। वक़द खा मेक श्योर कीजिएगा ख्वाब, ये काफ और खा का मखरज जिसे कहा जाए क्लोज, जिसे कहा जाए इतना क्लोज नहीं है लेकिन अक्सर लोग खा की आवाज काफ के साथ मर्ज कर देते हैं। ठीक है, तो खा फुल ऑफ माउथ के साथ खा ठीक है, ख्वाब ठीक है, लाइट रखिएगा, मैं लाइट रखिएगा, दाल के मखरज के पास आपकी टिप ऑफ द टंग होनी चाहिए। मैं दस सीन पे आपका हम्स होगा, सॉरी सीन पे विसल साउंड होगी, दस हाँ इंशाल्लाह। और हा को आपने टू काउंट अलिफ में दिया है। कज़बत यहाँ पे भी देखिए, कज़बत ता पे आपका हम्स भी होगा और शद्दा भी है। समूदु सा हम्स होगा, समूदु दाल पे आप देखिए दम्मा, दाल की दम्मा आप उसको वाजे कीजिएगा। बी तगवा देखिए, बी की कसरा शार्प रखिएगा, तो तौ को हैवी कीजिएगा, तगवा ठीक है, तो हैवी और गाइन पे आवाज चलती चलेगी, रेखावा है ठीक है, इसको रोकेगा नहीं, तो ऐसे करके नहीं।
है को आपने इंशाल्लाह वह और है दोनों को आपने टू टू काउंट पढ़ना इज़िम देखिए। अब आपको पता है कि यहाँ पे क्या है ये असल में क्या था इज़िम यानी नून साकिन के बाद आपको पता है बा आता है, तो आपको पता है नून साकिन के बाद जब बा आता है तो क्या हो जाता है इकलाब ना, साउंड ऑफ द तनवीन चेंज हो जाएगी किसमें मीम के अंदर, तो क्या नॉट इज़िम इज़िम, तो आपकी बिल्कुल आपकी दोनों होंठ आपके बंद हो जाएंगे इज़िम बाएसा, हर लेटर को उसका हक दीजिएगा बाएसा, हैवी नहीं कीजिएगा इज़िम बाएसा, अश को है अश ज़बान फैलेगी तफर्शी है को टू काउंट एंड है टू काउंट ठीक है अश को है, फिर आगे देखिए फ़क़ोल। अच्छा जब अश को कॉफ हैवी और हार्ड सारी लाइट लेटर है सिवाय कॉफ की, फिर देखिए वकोल को आपका अगेन हैवी होगा और अलिफ भी हैवी हो जाएगा, अलिफ वैसे तो लाइट लेटर्स है लेकिन जब इससे पहले हैवी लेटर्स लगा हो तो अलिफ भी हैवी हो जाता है, फकोल अकाउंट लहुम नाकस गुन्ना मीम पर, और उसके बाद देखिए नाकस गुन्ना के बाद रसूलुल्लाही, अब आप देखिए रसूलुल्लाही आप देखिएगा कि सू आपका टू काउंट है और लामे जलाला हैवी करेंगे ठीक है, रसूलुल्लाही के अंदर लामे जलाला को हैवी किया जाएगा, रसूलुल्लाही लामे जलाला को हैवी करके हा की कसरा को वादी कीजिएगा और रा भी आपका हैवी रहेगा, नाकतुल्लाही ना आपका पूरा टू काउंट होगा ऑफ आपका हैवी रहेगा ठीक है, ना कौतल्लाही कॉफ भी हैवी होगा ठीक है, ना टू काउंट कॉफ हैवी तल्लाही ठीक है तल्लाही लामे जलाला हैवी कीजिएगा हा की कसरा वाजी कीजिएगा, वसुको यह है वसुको यह है ठीक है, सू सी की सीन की दम्मा आपकी बिल्कुल जिसे कहा जाए गोल होगी मुराद है कि सिंह की दम्मा के लिए आपका जो लिप का सर्कल है वो बहुत स्मॉल हो जाएगा, या टू काउंट एंड हा टू काउंट ठीक है, वसुको या है, और साथ में देखिए आप कलकला भी करेंगे ठीक है, कॉफ पे आप कलकला भी करेंगे, फिर आप देखिए फकजबू हो कजबू बू आपको इंशाल्लाह टू काउंट रखना है वाउ मत दिया है, फकजबू हो ठीक है, फकरू है फ़ाक़रू है ठीक है, फ़ा को कॉफ हैवी रखिएगा आ आइन की आवाज इसको हैवी नहीं कीजिएगा आ नहीं आ फ़ाक़रू कॉफ को हैवी रखिएगा रू है, ये देखिए यहाँ पे आप इसको सर्किल कीजिए यहाँ पे आपकी ना मध्या की मिस्टेक आ सकती है, रू और है दोनों को आपने टू टू काउंट करना है, फ़ाक़रू है ठीक है, हा भी दो काउंट है अलिफ मत दिया रू आपका वाउ मत दिया, फिर आप देखिए फदम दम ठीक है, मीम का साउंड कंप्लीट कीजिएगा दम दम, यहाँ पे मीम पे नाकस करना सारे एक एक काउंट है, अलैहिम अलै अलै आपका क्या है यालीन है ठीक है, अलैहिम इसको आपने टू काउंट स्ट्रेच करना है और हिम ये आपका नाकस नाकस बनना, रब्बुहुम अब यहाँ पे देखिए रब्बुहुम रॉ है भी बा को आपने इंशाल्लाह मतलब इसको ट्वाइस पढ़ना है इसमें श्रद्धा है, और फिर हम पे आपका देखिए मीम साकिन के बाद बा आ रहा है तो आपने मीम साकिन के जो रूल पढ़े हैं तो आपने उसमें एक रूल पढ़ा है इख्फा मीम शफावी ठीक है, तो आप इसमें इख्फा जिसे कहा जाए इख्फा मीम शफावी करेंगे और फिर क्या रब्बुहुम बिज़म बिहिम ठीक है, तो यहाँ पे पहले क्या इख्फा मीम शफावी होगा और फिर जम अगेन आगे देखिए नून साकिन के बाद बा आ रहा है तो ये क्या बन जाएगा बिज़म बिहिम इकलाब ठीक है, अगेन आप की बीजम बीहिम तो यहाँ पे देखिए इकलाब होगा और उसके बाद मीम साकिन है जस जिसमें आपका नाकस गुन्ना होगा और उसके बाद फसव वाव को आपने नबर के साथ थोड़ा सा अदा करना है फसव
फसवा, ठीक है। तो इंशाल्लाह वाओ और है दोनों को आपने टू टू काउंट पढ़ना है, और यहाँ पे वाओ पे नबर हो रहा है। और फिर देखिए वल ल, आपका अलिफ मतिया, यखाफू या खौफू, खौफ आपका हैवी रहेगा टू काउंट, ये भी अलिफ मतिया है। ओकुबा, ठीक है, ओको आइन निकालिए, ओको आइन की दम्मा वाजी कीजिएगा, ओकुबा और है दोनों को टू टू काम, ठीक है। तो इंशाल्लाह आपने इसकी भेजनी है रिकॉर्डिंग, इंशाल्लाह आपकी, अगर आप तजवीद के लिहाज से कर रहे हैं या अपनी अपनी मेमोराइजेशन कर रहे, तो इंशाल्लाह आपने भेजनी है, ठीक है। चलिए, जजाक अल्लाह खैर, बारक अल्लाह फिक, आयत नंबर 9 से लेकर 15 तक आपका लेसन है, बारक अल्लाह फिक। जी, फसवा, वाव पे ना शद है ना, फसवा है, तो आप देखिए फसवा, आवाज आवाज थोड़ी एलिवेट हो रही है वाव पे ना, तो यहाँ पे जहाँ पे या मुशद्दद होती है और वाव मुशद्दद होती है, तो यहाँ पे नबर का रोल आता है। नबर के 3 4 5 रोल है इंशाल्लाह, जैसे जैसे आएंगे, और जब आप जैसे हमजा पे रोकते हैं वसम ऐसे करके, तो हमजा पे आवाज क्या है, थोड़ी एलिवेट हो, तो आवाज का ऊंचा होना, इर्तफा, बुलंद होना आवाज का, थोड़ा ना दूसरे जितने भी वर्ड हैं उसके मुकाबले में आवाज बुलंद हो जाती है, ठीक है। तो फसा हुआ, देख रही हैं आप, देख रही हैं ना, आपको फील हो रहा है, आप ऐसे नहीं पढ़े फसा हुआ नॉर्मल जैसे सबको पढ़ रहे, नहीं, फसा हुआ है, ठीक है, इंशाल्लाह। तो वाओ पे आवाज थोड़ी आपकी ऊंची हो रही। चलिए, जजाकल्ला खैर, बारकल्लाहु फिक, इंशाल्लाह यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो गया। अब हम इंशाल्लाह अपनी ग्रामर की तरफ चलते हैं, और ग्रामर के अंदर जो चीज हम देख रहे थे, अल्हम्दुलिल्लाह हमने मंसूबात देखा, और मंसूबात के अंदर जो चीज हमने देखी है, अल्हम्दुलिल्लाह हुरूफ मुशब्बा बिलफेल को देख लिया, मा और ला लैसा वगैरह की खबर को देख लिया, लाई नफी जिन्स की खबर को देख लिया, मुनादा मुदाफ की खबर, मुनादा मुनाफ को देख लिया, फाइल नाकिसा की खबर को देख लिया, और मफाइल खमसा भी हमने कल क्लास में देख लिया था, लास्ट क्लास में। और मफाइल खमसा आपको समझ आ गए थे ना, कौन कौन से मफाइल खमसा है, मफूली बिही, हाँ शाबाश, बताइए किस किस को याद है, मफूली बिही, मफूली मुतलक, मफूली फीही, मफूली माहू और मफूली लहू, ठीक है। बस ये अगर आपको दराबा, ये जो है ना, ये इतना जुमला याद रहेगा ना, तो आप सारे मफाइल को इंशाल्लाह पिकअप कर सकते हैं। दराबा हामिदन व खालिदन महमूदन दरबन शदीदन तअदीबन सबाहन तहत शजरती, इसमें आपको मैंने बताया था हामिदुन मफूली, कौन सा मफूल हो जाएगा, मफूले बिही, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, दरबन शदीदन मफूले मुतलक, मफूले मुतलक, सॉरी हामिदुन नहीं, गलती हो गई, दराबा हामिदुन में हामिदुन जो है वो फाइल है, मारने वाला है, महमूदन मफूले जिसे कहा जाए, मफूले जिसे कहा जाए बिही है, दरबन शदीदन मफूले मुतलक, तहजीबन मफूले, बताइए फी ना, फी ही, ठीक है, फी ही, और सॉरी मफूले फी ही कह रही हूँ, अस्तग़फ़िरुल्लाह, इसको दोबारा देखें, मैं इसको बता, मफूले जिस हमने दोबारा देखिएगा, महमूदन जो है वो क्या है, जिसे कहा जाए मफूले बिही, दरबन शदीदन, ये आपका क्या बन जाएगा, मफूले मुतलक, और मफूले लहू, रीजन बता रहा है ना, ये जो तहजीबन कहते हैं ना, रीजन बता रहा है, मतलब क्यों मारा है, ठीक है, सबब क्या है मारने का, और जो इसके बाद वाला है, जी हाँ बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह, दरबन शदीदन मफूले मतलब है, ताजीबन मफूले लहू, लहू है कि रीजन बता रहा है, किस वजह से, सबाहन तहत शजरती, ये आपका बेसिकली क्या है, मफूले आपने जो पढ़ा था फी ही, और खालिदन जो शुरू में आया है, ये वाउ, इसके बाद वाउ आ रहा है, तो वाउ जो है वाउ माइयत कहलाती है, माँ की मीनिंग में, ठीक है, जब मारा हामिद ने साथ खालिद के, ठीक है, तो ये जो खालिदन है ये, हाँ, इसका आपका जो है मफूली माहू, ठीक है, मफूली माहू, तो आपको इंशाल्लाह मफूली मफाइल कमसा समझ आ गए होंगे, जिस पर फाइल का फेल वाकया होता है वो क्या हो जाता है, आप बस ये पहले भी डिटेल में मैं 2 क्लासों में आपको करवा चुकी हूँ, वो फिर बेसिकली क्या है, वो मफूली बिही कहलाता है, जैसे हम कहते हैं दरबा हामिदुन महमूदन, ठीक है ना जी, तो ये महमूदन
क्वेश्चन क्या है, हामिद ने किसको मारा है, महमूद को मारा है। फिर हमने मफूले मुतलक को देखा था कि जो एक ऐसा मस्दर होगा जो ताकीद के लिए इस्तेमाल होगा, या कैफियत या नौयत को बताएगा, या तादाद बताने के लिए। जैसे हमने कहा था ना, कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, कलाम वाकई कलाम क्या, कलाम करना, तो ये क्या है, ताकीद के लिए। कभी जिसे कहा जाए कैफियत के लिए भी आता है, कभी जिसे तादाद बताने के लिए भी। फिर मफूले लहू सबब, सबब बताता है ना, कि हम कहते हैं कि जैसे एग्जाम्पल दी थी ना, दरबतुहु तअज़ीबन, मैंने जिसे कहा जाए अदब सिखाने के लिए उसे मारा। फिर फी ही के अंदर याद रखे, जिसमें जो है जो भी मफूल वाक़ होगा उसकी जगह को या टाइम को भी शो करेगा, ठीक है, जो मफूल फी ही है। तो उसमें मैंने आपको कहा था जैसे ज़हबतु खल्फ़ ज़ैदिन, मैंने जैद के पीछे चला, तो ज़हबतु मैं चला किसके पीछे, खल्फ़ ज़ैदिन। तो अब आपको ये पता चल रहा है कि यहाँ पे बेसिकली क्या है कि पीछे, अब ये क्या है, आगे पीछे, ये जगह को बता रहा है, मकान, ठीक है ना। तहत तहत शजरती, ये भी मकान है, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास आ जाए कभी, जैसे कभी वैसे एग्जांपल आ जाए कि जैसे योम की या शहर की, तो फिर वो टाइम को बता रहा होता है। फिर आप देखिए कि क्या कहते हैं, हमने माहू को किया था कि जो कि ऐसा मंसूब होता है, इसम होता है जो वाव के साथ, और वाव जो है वो माइयत का मीनिंग, माँ का मीनिंग देता है, इसको जिसे कहा जाए वाव माइयत भी कहा जाता है, ठीक है ना। तो जैसे आपने देखा था, दरबा हामिदुन व खालिदन, मारा हामिद ने सात खालिद के, ठीक है। हम इसको ये नहीं कह सकते कि ये खालिदन जो है फाइल है, क्यों, क्योंकि ये एक तो नसबी हालत में, दूसरा अगर ये फाइल होता तो ये फाइल होता तो इसको रफी हालत में होना चाहिए था, और अगर ये वाव जिसे कहा जाए अतफ की होती तो फिर अगेन खालिदुन होना चाहिए था, क्योंकि दोनों फाइल बनते हैं। लेकिन हमें पता चल रहा है कि ये वाव अतफ की नहीं है बल्कि ये मईयत की है, ठीक है। तो ये हम अल्हम्दुलिल्लाह कर चुके थे, अगर आपको याद है तो, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज इंशाल्लाह हम इसके बाद जो नेक्स्ट हमारी कैटेगरी थी वो हाल थी ना, हाल भी हमने शुरू में देख लिया था कि हाल होता क्या है। अगर आपको याद है कि हाल क्या होता है, हाल एक ऐसा मंसूब होता है जो फेल वाक़े होने के वक्त फाइल या मफूल या फिर दोनों की हालत को बयान करता है, यानी ऐसा मंसूब इसम जो फेल वाक़े होने के वक्त, जो फेल, फेल क्या है, कोई भी एक्शन है, जब एक्शन वाक़े हो रहा है तो उस वक्त जो है वो फाइल की या मफूल या फिर जिसे कहा जाए दोनों की हालत बयान करे। जैसे आप देखिए, जाअल वलदु, आया लड़का, दाहिकन, ठीक है। अब ये दाहिकन किसकी हालत बताई जा रही है, फाइल की हालत बताई जा रही है ना, कि लड़का हंसते हुए आया, ठीक है। इसी तरह देखिए, वजदतु, वजदतु क्या, वजदतु तिफला खाइफन, तो वजदतु तिफला खाइफन क्या, मैं वजदतु मैंने पाया, अतिफला बच्ची को, यानी इसमें अतिफला क्या है, मफूली भी ही है, मैंने पाया बच्ची को क्या, या बच्चे को क्या, खौफन, खौफजदा। अब ये देखिए इसमें किसकी हालत बयान की जा रही है, मफूल की हालत बयान की जा रही है। तो ऐसा मंसूब इसम होगा जो फेल के एक्शन होते वक्त, यानी जो फेल एक्शन हो रहा है उसका काम जो वाकया हो रहा है उस वक्त, या तो वो फाइल या फिर मफूल या फिर दोनों की कंडीशन हालत को बताएगा। इस तरह देखिए, कलम तो जैदन राकी बैनी, मैंने कलाम किया जैद से, किस हाल में किया, राकी बैनी के हम दोनों सवार थे, राकिबुन राकिबन राकिबे राकिबानी राकिबैनी राकिबैनी, देखिए नसबी हालत आ गई ना, और ये दो को बता रहे कि दोनों सवार थे, हम दोनों सवार थे, ठीक। तो अब ये किसकी हालत बयान कर रहा है, फाइल और मफूल दोनों की हालत बयान की जा रही है। याद रखिए, जिसका हाल बयान किया जाता है उसे जुलहाल कहते हैं, और हाल की दो कंडीशन है, हाल अमूमन क्या होगा, नकिरा होगा, ठीक है, हाल अमूमन क्या होगा, नकिरा होगा, और जुलहाल हमेशा मारिफा होगा, ठीक है। जुलहाल मारिफा होगा और हाल एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। हाल के लिए दो चीजें अहम रखिएगा, अमूमन नकिरा और एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, और जुलहाल मारिफा होगा, ठीक है। जिसका हाल बयान किया जाता है उसको जुलहाल कहते हैं। अब आप देखिए, यस्कुरून अल्लाह, वो याद करते हैं अल्लाह को, कियाम व कुउदम, अब एक से ज्यादा आ गए ना जुलहाल, सॉरी हाल जो एक से ज्यादा आ गए ना, कियामन व कुउदन, दोनों नसबी हालत में, कि वो याद करते हैं अल्लाह को, अल्लाह को याद करते हैं, क्या कैसे याद करते हैं, कियामन व कुउदन। इसमें किसको याद किया जा रहा है, यानी याद करने वाले कौन है, जिसे कहा जाए यानी जो अल्लाह को याद करते हैं वो याद करते हैं, तो ये फाइल की हालत बयान कर रहा है, कैसे याद करते हैं, कियामन व कुउदन,
ठीक है, यानी एक से ज्यादा हाल बयान किया जा रहा है कि देखिए कयाम की हालत में और खड़े यानी बैठ खड़े और बैठे। फिर देखिए तराकू का कायमन, उन्होंने छोड़ा तराका तराका तराकू, उन्होंने छोड़ा का आपको कायमन, कैसे छोड़ा कायमन, यानी जब आप खड़े हुए थे खुतबा दे रहे थे। तो अब यहाँ पे किसको छोड़, यहाँ पे किसकी बात हो रही है जी, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, अगर आप देखिए उन्होंने छोड़ा आपको कायमन, तो किसको छोड़ा है, मफूल की हालत बयान की जा रही है, जो कि बता रहा है कि अल्लाह के नबी कैसे थे, खड़े हुए थे। यभी तू नाली रबीम सुजदा हुआ कियामा, वो रात बसर करते हैं अपने रब के लिए, अपने रब के लिए। कौन है ये फाइल की हालत बयान हो रही है, सुजदा हुआ कियामा, सिजदे की हालत में और कयाम की हालत में। ठीक है, तो हाल क्या है, ये आपको ये बात समझ आ गई होगी कि हाल बेसिकली ऐसा मंसूब इसम है जो क्या करेगा, यानी जो भी कोई भी जब फाइल वाकया हो रहा होगा, एक्शन हो रहा होगा फाइल का, तो उस वक्त वो फाइल या मफूल या दोनों की हालत को बयान करेगा। ठीक है, अब हाल जिसका हाल बयान किया जाता है उसको जुलहाल कहते हैं, और हाल अमूमन नकिरा और एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, और जुलहाल मारिफा होता है। ठीक है, इंशाल्लाह इतनी बात समझ आ गई होगी। आज हम एक और नया, तो ये मैंने आपको लास्ट क्लास में मुझे याद है करवाया था, इसलिए मैंने इंशाल्लाह आपको दोबारा रिपीट करवाया। आज हम एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, वो तमीज, तमीज नॉट तमीज, तमीज या और ये जाल के साथ। तमीज क्या होता है, एक ऐसा मंसूब इसम होता है जो किसी मुबहम, मुबहम का मतलब है क्लियर नहीं है मायने, जो मुबहम मायने होते हैं ना, जैसे बहुत वाजे बात नहीं है, क्लियर बात नहीं है, मुबहम मायने वाले इसम या जुमले के मायने के इबहाम को दूर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी आसान से अल्फाज में आप उसको ऐसा कह दीजिए कि ऐसा मंसूब इसम जो किसी भी जुमले में या किसी भी इसम में कोई इबहाम है तो उसको दूर करने के लिए जो इसम इस्तेमाल करते हैं और जो कि मंसूब होता है वो तमीज कहलाता है। ठीक है, मुबहम मायने वाले जिसे कहा जाए, चाहे वो जुमला हो चाहे वो इसम हो, तो उसको इबहाम को दूर करने के लिए हम जो मंसूब इसम का इस्तेमाल करते हैं वो तमीज कहलाता है, तमीज कहलाता है। जैसे देखिए ली जैदिन मितरानी, अब ली जैदिन जैद के लिए, मितरानी 2 मीटर है। अब सवाल है कि जैद के लिए 2 मीटर क्या है, अगर मैं इसको कर देती हूँ रेशमन, रेशम रेशम यानी रेशम के कम है, या कुछ भी कर दूं, तो कहने का मत मुबहम को डिफाइन कर जी, क्लियर नहीं है। मुबहम का मतलब है मैंने आपको बताया वो चीज जो क्लियर नहीं है, जैसे अब मैंने आपको बताया जैद के पास 2 मीटर है, सवाल ये कि क्या है, 2 मीटर कपड़ा है, 2 मीटर रेशम है, 2 मीटर लाइक कोई भी चीज हो सकती है जिसको आप मेजर कर सकते हैं, जिसको आप नाप सकते हैं, नाप सकते हैं। ठीक है ना, तो इबहाम का मतलब है जैसे मुबहम, क्लियर नहीं है, अनक्लियर है। तो सेंटेंस में जब क्लियर नहीं है, तो अब अगर मैं इसका कह दूं रेशम है, तो जैद के लिए 2 मीटर रेशम है, तो बात समझ आ गई, समझ आ गई ना कि उस इबहाम को दूर कर दिया। अगर मैं सिर्फ कहूँ जैद के पास 2 मीटर है, 2 मीटर, तो बात क्लियर नहीं है। ठीक है, अब आप देखिए इबहाम दोनों तरह से दूर होता है, अदद का भी, और कभी कभी अदद के अंदर इबहाम होता है, और कभी कभी मिकदार के अंदर इबहाम होता है, यानी जो मिकदार बताई जा रही होती है वो क्लियर नहीं होती, कभी कभी अदद जो होता है वो जिस चीज के बारे में बताता है वो क्लियर नहीं होता। ठीक है, तो देखिए या अबती इन्नी रअईतु अहदा अशारा, ठीक है, अगर इतनी सी बात होती या अबती, ए मेरे बाप, क्या इन्नी, बेशक मैं, रअईतु, मैंने देखा, अहदा अशारा, हाँ मैंने 11 सितारे देखे, बस मैंने 11 देखे। अब क्या है अहद अशरा, 11 क्या देखे, क्या देखे, तो अब ये जो अदद था अहद अशरा, अहद एक और अशरा 10, तो क्या हो गया 11, क्या देखे। अब इस इबहाम ये तो समझ नहीं आ रहा, आगे से जब कौ का बनाया तो उसने उस अदद के इबहाम को क्लियर कर दिया कि 11 सितारे देखे, 11 हम कुछ भी कह सकते हैं, 11 चांद, 11 जिसे कहा जाए,
कोई भी चीज हो सकती है, कोई भी, आप किसी 11 बॉलें देखी हैं, 11 11 कोई भी चीज देखी, किसी भी हवाले से आप कलम देखे, पेन देखे, तो यहाँ वाजे कर दिया कि 11 सितारे देखे। तो अब इस क्या हुआ, अब क्या हुआ, इस पूरी आयत के अंदर इबहाम दूर हो गया कौकबन को लाने से, कि या अबती, कहते हैं कि ए मेरे अब्बा जान, मैंने क्या देखे, बेशक मैंने देखा है 11 सितारे। तो अब ये क्या, अदद के इबहाम को उसने दूर कर दिया, कि जो अदद थी 11, उसका इबहाम किससे दूर हो गया, कौकबन के जरिए से। तो ये कौकबन क्या हो जाएगा, तमयीज हो जाएगा, तमयीज हो जाएगा। इसी तरह देखिए, फमई यामल मिसकाल जर्रतिन खैरन यरा, फमई यामल, तो जो कोई अमल करेगा, अगर हम कहते जो कोई अमल करेगा खैरन यरा, खैर को यरा वो उसको देख लेगा। अब ये देखिए, अब बता दिया, अब ये जो दरमियान में आयत आ रही है, मिसकाल जर्रतिन, मिसकाल जर्रतिन, तो यानी मिसकाल जर्रे बराबर, मतलब जर्रे के बराबर भी होगा तो खैर करेगा, तो वो उसको देख लेगा। तो ये मिकदार की इबहाम को दूर कर दिया। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अगर ये आयत ऐसे आ जाती, फमई फमई अमल खैरन यरा, तो जो कोई अमल करेगा खैर यरा हो वो उसको देख लेगा, तो उसको मजीद उस मिकदार की इबहाम को दूर कर दिया, मिसकाल जर्रतिन, यानी जर्रे बराबर भी अगर वो कोई नेक अमल करेगा तो वो उसको देख लेगा। तो इस तरह से क्या हुआ कि मतलब एकदम क्लियर बात पिक्चर आ गई, कि ये नहीं कि सिर्फ अमल करेगा तो वो उसको देख लेगा, अल्लाह ताला ने उस इबहाम को मजीद दूर कर दिया, मिसकाल जर्रतिन, जर्रे बराबर भी, मिसाल के, मिसकाल के अगर वो अमल करेगा तो वो उसको देख लेगा, यानी इतनी क्लियर बात बता दें। फिर देखिए कि जुमले का बाज़ोकात इबहाम हो जाता है, बाज़ोकात किसी इसम के यानी लफ्ज के बजाय पूरे पूरे जुमले में इबहाम होता है। जैसे मैं आपसे कहती हूँ जईदुन हसनुन, ठीक है, मैं आपसे कहती हूँ जईद, जईद क्या है, जईद मारिफा है, हसन इसकी खबर आ रही है कि वो खूबसूरत है, अच्छा है, जैद अच्छा है। अब क्या है अच्छा, कैसे है, इल्म में अच्छा है, जौक में अच्छा है, चेहरे में अच्छा है ना। तो अगर मैं कहती हूँ जईदुन हसन वजहन, ठीक है, अब क्या है कि इस इबहाम को दूर कर दिया गया, जैद अच्छा है क्या चेहरे के एतबार से, चेहरे के, या जैदुन हसनुन जौकन, जैद अच्छा है जौक के एतबार से, ठीक है, या जैदुन हसनुन इल्मन, जैद अच्छा है इल्म के एतबार से, कुछ भी आप लगाएं। तो क्या अब जैद अच्छा है, अच्छा है क्या मुराद है कि अच्छा है, इस मजीद इबहाम को दूर करने के लिए इस जुमले के हम क्या करते हैं, उस बात के अंदर एक, जिसे कहा जाए एक ऐसा, जिसे कहा जाए इसम लेकर आते हैं जो कि मंसूब होता है, और वो उस जुमले के उस इसम के इबहाम को दूर कर देता है, जिसको हम कहते हैं तमीज, तमीज कहते हैं। तो उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी तमीज के हवाले में, हवाले से, एक ऐसा मंसूब इसम है जो किसी भी मुबहम मायने वाले, चाहे वो कोई इसम हो चाहे वो पूरा जुमला हो, तो उस, जिसे कहा जाए उस इबहाम को दूर करने के लिए जो हम जिसे कहा जाए मंसूब इसम को लेकर आते हैं, वो तमीज कहलाता है, ठीक है। और इसकी मिसाल मैंने आपको दे दी कि जुमले के अंदर भी है और पूरे जैसे कहा जाए लफ्ज के अंदर भी और सेंटेंस के अंदर भी, ठीक है। आज के इंशाल्लाह, जी, इसम के साथ आएगा, जी, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, जी ठीक है ना। तो अब आप ये देखिए कि जी अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ये जितने भी ये सब नाउन है ना, इसम है ना, तो बस मेक श्योर कीजिएगा नसबी हालत होगी। जब नसबी हाल, मैं आपको जो चैप्टर पढ़ा रही हूँ मंसूबात का, और जो जितने भी अस्मा होते हैं वो हालत रफा में होते हैं, ठीक है, उनके नसब या जर में जाने का कोई ना कोई रीजन होता है, वजह होती है। तो जिसे कहा जाए हमने जो 8 कैटेगरी जो पढ़ रहे हैं, जिसे कहा जाए मंसूबात की हम लाइन से देख रहे थे ना, कि कौन कौन सी चीजें हैं, कैसे कैसे, लाइक हमने देखा था ना कि हुरूफ मुशब्बा बिलफेल हैं, फेल का इस्तेमाल, ये हालत नसब में होता है, माँ और ला की खबर हालत नसब में होती है, लाई नफी जिन्स का इस्तेमाल हालत नसब में होता है, मुनादा जो मुनाफ होता है वो हालत नसब में होता है, अफाल नाकिसा की खबर नसब में होती है, इसी तरह मफाइल खमसा, ये छठी चीज थी जो हमने देखा
देखा था कि ये नसबी हालत में होती है, और सातवीं चीज हमने देखी थी हाल, ये भी हाल जो है वो ये भी मंसूब इसम होता है जो कि फेल या फाइल के वाक़े जो फेल के वाक़े होने के वक्त फाइल या मफूल की हालत को बयान करता है। फिर इसी तरह तमीज़ को देखा जो कि जुमले से इबहाम को दूर करता है, और ये भी मनसूबात की कैटेगरी के अंदर आता है, और ये भी जिसे कहा जाए कि नसब का इराब लेता है। ठीक है ना, तो इतनी चीज अल्हम्दुलिल्लाह हमने देख ली थी, और ये उम्मीद है कि तमीज़ भी आपको समझ आ गई होगी कि कैसे जुमले से इबहाम को दूर किया जाता है और बात को क्लियर किया जाता है, और इस तरह से ये चीज़ भी इसम है जो कि मंसूब है। अब हम लास्ट में चीज़ देखेंगे वो है मुस्तस्ना। मुस्तस्ना, ठीक है, मुस्तस्ना क्या होता है, याद रखिए ये वो मंसूब इसम है जो इल्ला या इस्तिस्ना के कलिमात के बाद जिक्र किया जाए। ठीक है, वो मंसूब इसम जो इल्ला या इस्तिस्ना के कलिमात के बाद जिक्र किया जाए, क्यों, ताकि उसे मा कबल के हुक्म से खारिज कर दिया जाए। ताकि क्यों, ताकि उसे माकबल का मतलब क्या है, इल्ला से जो पहले जो जो भी बात कही जा रही है उसमें जो हुक्म दिया जा रहा है इल्ला के बाद जो आएगा वो बेसिकली उस हुक्म से खारिज हो जाएगा, सिंपल से अल्फाज में कह लीजिए। ठीक है, ऐसा मंसूब इसम जो इल्ला या इस्तिस्ना के कलमे के बाद जिक्र किया जाए, ठीक है, जब वो आएगा जब इल्ला के बाद तो क्या होगा, वो इल्ला के बाद जो भी आएगा मुस्तस्ना तो वो क्या होगा, उससे पहले इल्ला से पहले जो हुक्म होगा ना उससे खारिज कर दिया जाएगा, उससे निकाल दिया जाएगा। समझ आ गई कि ऐसा मंसूब इसम होगा जो कि इल्ला के बाद आएगा, नंबर टू जब वो आएगा तो इल्ला से पहले जो इसम होगा उसमें जो हुक्म दिया जा रहा होगा वो उससे खारिज कर दिया जाएगा, यानी वो चीज उस पर अप्लाई नहीं की जाएगी। ठीक है, तो जैसे एग्जांपल देखिए, अकल तो फवाही का इल्ला इनबन, अकल तो मैंने खाया, अल फवाही का फल, फल खाए। ठीक है, अब क्या है यहाँ पे देखिए, अब मैंने खाया, अकाला फेल टू फाइल अल्फावा के, हाँ ये क्या है, ये क्या बेसिकली मफूल है जो कि मुस्तस्ना मिनहू है, मुस्तस्ना मिनहू भी कहेंगे, और इल्ला आ गया इसी जुमले के अंदर, इल्ला आ गया। अब इल्ला के बाद जो भी होता है आईना बन, इल्ला सिवाय इना बन मगर अंगूर के, या सिवाय अंगूर के, तो मैंने सब फल खा लिए, मैंने सब फल खा लिए इल्ला इनबन सिवाय अंगूर के या मगर अंगूर के। तो आपको बात समझ आ गई कि इल्ला के बाद जो इसम नजर आ रहा है वो इनबन नमन क्या, कौन सी हालत है, मंसूब की हालत है। तो ये जो है इनबन आगे इससे पहले जो माकबल हुक्म था कि मैंने सब फल खाए, इससे ये क्या हो गया, एग्जेम्प्ट हो गया, इससे ये निकल गया कि सिवाय अंगूर के मगर अंगूर के, कि अंगूर मैंने नहीं खाया, मुराद है ना, यानी सारे तो फल खा लिए लेकिन अंगूर ने, तो उस जिस जुमले के अंदर भी इल्ला आ जाएगा तो इल्ला से जो पहले वाला इसे में जैसे अल्फवाही का ये फल खाए जा रहे ना, तो इसको हम कह देते हैं मुस्तस्ना मिनहु, और इल्ला क्या है, हर्फे इस्तिस्ना, और इल्ला के बाद जो इसम आता है उसको हम कह देते हैं मुस्तस्ना, मुस्तस्ना। ठीक है ना, इसी तरह देखिए लिकुल्लि दाइन दवाउन इल्लल मौता, इल्लल मौता, लिकुल्लि हर एक के लिए दाइन दवा है, मतलब दवा हर एक मर्ज के लिए क्या है, दवाउन इलाज है, दवा कहते कहते दवाउन इलाज है इल्लल मौता। अब आप ये देखिए कि इल्लल मौता, इल्ला जो है हर्फे इस्तिस्ना, अल मौता सिवाय मौत के, ये नसबी हालत में क्यों आ रहा है, क्योंकि ये मुस्तस्ना है, इल्ला ने इसको मुस्तस्ना कर दिया इससे पहले वाले जो हुक्म था उससे। लिकुल्लि दाइन दवाउन, हर मर्ज का इलाज है, तो हर मर्ज का क्या है, इलाज है, लिकुल्लि दाइन हर मर्ज का, हर मर्ज का दवाउन इलाज है इल्लल मौता। तो ये जो मौता की जो नसबी हालत क्यों आ रही है, क्योंकि ये इल्ला आ गया, और इल्ला की वजह से उसने क्या किया, माकबल जो हुक्म था उससे इसको एग्जम्प्ट कर दिया कि हर चीज का इलाज है सिवाय मौत के, मौत का इलाज नहीं, मौत जब आएगी तो सारी दवाएं और जो भी दुआएं हैं सब पीछे रह
میں جاتی ہیں کیوں؟ کیونکہ اس کا وقت مقرر ہے. تو اب آپ دیکھیں اللہ جو ہے اس حرف استثنا الموتا مستثنا اور لکل دائن ہر مرض کے لیے, تو مرض کے لیے آواز سوائے موت. تو مرض کیا ہے؟ بیسیکلی مستثنا میں ہوں, اس مرض سے موت کو الگ کر دیا. مرض تھے سارے, سارے مرض سے موت کو الگ کر دیا کہ موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے. تو یہ سمجھ آ گئی. اتنی سی بات اگر آپ ذہن میں رکھیے گا, وہ اسم ہے جو کہ منصوب ہوگا, اللہ کے بعد آئے گا. جب اللہ کے بعد آئے گا تو اس سے پہلے جو بھی حکم ہوگا اس سے مستثنی کو خارج کر دیا جائے گا, مراد ہے اس پر وہ اپلیکیشن نہیں اپلائی ہوگی, ایگزمپٹ کر دیا جائے گا. ایک چھوٹی سی بات ذہن میں اور رکھ لیجیے گا کہ مستثنا اس صورت میں منصوب ہوتا ہے, آلویز منصوب نہیں ہوتا, لیکن اس صورت میں منصوب ہوتا ہے کہ اگر جملے میں مستثنا منہ مذکور ہو, یعنی مینشن ہو. ٹھیک ہے, اس کو ذہن میں رکھیے گا. زیادہ تر ہوتا ہے کہ مستثنا منصوب ہوتا ہے حالت نصب میں ہوتا ہے. کب ہوتا ہے؟ جب جملے کے اندر, نیکسٹ پیج نیکسٹ سلائڈ پہ آ جائے گا, جب جملے میں کیا ہو؟ مستثنا منہ مینشن ہو. اور نمبر ٹو, جملہ پازیٹیو ہو, جملہ پازیٹیو ہو, جملہ مثبت ہو, جملہ مثبت ہو. ٹھیک ہے, تو اگر یہ دو کنڈیشن, اس کے علاوہ اور بھی ڈیٹیل ہے, لیکن فی الحال اگر آپ اتنی ڈیٹیل کو ذہن میں رکھ کے انشاءاللہ دیکھیں گے اپنی آیات کو تو آپ کو سمجھ آئے گا انشاءاللہ العظیم. ٹھیک ہے, تو یاد رکھیے مستثنا کب منصوب ہوتا ہے؟ جب جملے میں جو مستثنا منہ ہے, ٹھیک ہے, یعنی اللہ سے پہلے جو بات آ رہی جس کو ہم مستثنا منہ کہہ رہے ہیں وہ مینشن ہو, اور نمبر ٹو جملہ پازیٹیو ہو, جملہ پازیٹیو ہو, جملہ مثبت ہو. ٹھیک ہے, نیگیٹو نہیں, اللہ کے ساتھ نہیں شروع ہو. عقل تو میں نے کہا ہے پازیٹیو جملہ ہے, میں نے تمام پھل کا اللہ عنبن. تو اگر آپ دیکھیں ایک نمبر ون جملہ بھی پازیٹیو ہے مثبت ہے, دوسرا یہ کہ جملہ میں مستثنا منہ مینشن ہے لکل دائن دواؤن الا الموت. ٹھیک ہے, تو لکل دائن اس میں بھی کوئی جملہ نیگیٹو نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو ہر مرض کا کیا ہے؟ دواؤں علاج الا الموت سوائے موت کے. تو یاد رکھیے مستثنا ایسا اسم منصوب اسم ہوتا ہے جو اللہ کے بعد آتا ہے, اللہ کے بعد ذکر کیا جاتا ہے, اور یہ ما قبل کے حکم سے اس کو خارج کیا جاتا ہے. اور یہ اس وقت منصوب ہوتا ہے جب مستثنا منہ مینشن ہو اور ساتھ میں وہ مثبت جملہ ہو. ٹھیک, اتنی بات سمجھ آ گئی یہ سب کے؟ جی, مستثنا منہ منصوب ہوگا, نہیں مستثنا منہ کا یہ ضروری نہیں کہ منصوب ہو. ٹھیک ہے, یہ اتنا انشاءاللہ اس کو میں ابھی آگے جب میں تھوڑے سے لیٹرز پڑھاؤں گی نا انشاءاللہ, تو اس میں انشاءاللہ ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گی اور بھی نا. ٹھیک ہے, اب اگر آپ دیکھیں لکل دائن, اکل دائن کے اندر ہر, اب یہاں پہ کیا, یہ بیسیکلی کیا ہے نصبی حالت میں, سوری ہاں جری حالت میں, کیوں؟ کلی کی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ جی مفعول بھی کہیں گے, اکل تو اکلا فیل, تو فائل ہو جائے گا, الفواہ کا میں نے پھل کھایا. اگر صرف اتنا سا جملہ آتا تو ہم کہتے کہ اکلا فیل اور تو اس کا فائل ہے اور الفواہ کا میں نے پھل, میں نے تمام پھل کھائے. لیکن اب اگر جملے میں آگے سے الا بھی آ جائے, اللہ بھی آ جائے اس سینٹنس کے اندر, پھر آپ کو تھوڑا سا الرٹ ہونا ہوگا کہ اللہ کے بعد مجھے دیکھنا پڑے گا کہ جملہ کیا منصوب ہے. تو منصوب ہوگی تو ڈیفینیٹلی یہ جملہ پازیٹیو ہے اور مستثنا منہ ذکر ہے. تو اب الفواہی کا کو مفعول بھی کہیں گے, وہ ہوا مستثنا منہ, اور وہ مستثنا منہ بھی ہوگا اللہ حرف استثنا اور یہ عینبن مستثنا. ٹھیک ہے نا, اگر اللہ نہیں ہوتا تو پھر ہم اس کو صرف کہتے فائل فیر اور مفعول بھی. ٹھیک ہے, مفعول بھی تھا, صحیح ہے, سمجھ آئی انشاءاللہ, الحمدللہ. تو امید ہے کہ بات سمجھ آ گئی ہوگی, بس انشاءاللہ آپ نے پریکٹس کرنی ہے آیات کے اندر. جب کبھی آپ کو پتہ ہے اِلَّا الْخَاشِعِينَ آتا ہے, کتنی دفعہ آتا ہے نا, اگر آپ قرآن مجید میں دیکھیں لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ نا, تو اگر آپ غور و فکر کریں گے ریسیٹیشن میں دیکھیں گے اپنی جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ اس پہ غور کریں گے کہ یہ تو اِلَّا آ گیا, اب اِلَّا آ گیا تو اس کے بعد ڈیفینیٹلی مستثنا ہوگا. وہ کب ہوگا؟ نصبی حالت میں, جب سینٹنس کے اندر
हर्फ इस्तेस वो मुस्तस्ना मिन हो मेंशन हो, और फिर जुमला भी पॉजिटिव हो, ठीक है, मुस्बत हो। तो उम्मीद है कि ये बात समझ आ गई होगी। चलिए इंशाल्लाह थोड़ा सा देख लेते हैं कि आयात के अंदर आप लोग प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए। मैं आपको शुरू से कह रही हूँ कि बस आपकी ऑलमोस्ट आपका सब खत्म हो गया है। कुछ चीज़ें हैं अस्माई मुश्तफ़ा, वो मैं आपको पहले कुछ करवा चुकी हूँ, लेकिन बाकी मैं अफ़ाल के बाद करवाऊँगी तो आपको और ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। तो एनी हाउ इनशाला हम थोड़ा सा देख लेते हैं आयत नंबर 9 से, थोड़ा सा ग्रामेटिकली देख लेते हैं। आप साथ साथ प्रैक्टिस करते जाएंगे ना, आपको बहुत आसानी से समझ आएगा। लेकिन अगर आपने साथ साथ पीछे से दोहराई नहीं की तो बात नहीं बनेगी ना। तो इनशाला साथ साथ कोशिश करके इनशाला प्रैक्टिस करते जाइए, ठीक है। देखिए आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वक़द ख़ाबा मन दस्सा, ठीक है। वक़द, अब यहाँ पे इंशाल्लाह ये भी एक हर्फ है, मैं इंशाल्लाह हर्फ तहकीक कहलाता है, क्योंकि अभी हमने बहुत ज्यादा हरूफ को नहीं देखा। हम थोड़े से अतफ को जानते हैं या थोड़ा हम हरूफ जारा को जानते हैं, आगे इंशाल्लाह बहुत सारे हरफ आएंगे, हरूफ आएंगे, तो इल्ला भी इसमें से एक आता है। तो इंशाल्लाह ये जो कद है ये हर्फ तहकी कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, और यकीनन और बे और तहकीक का मायने भी गया था, और तहकीक ख्वाबा नाकाम हो गया, मन दसाहा। अच्छा ये ख्वाबा जो है ना, अभी हमने इसको किया ही नहीं है, ये बेसिकली ये भी फेल है, ठीक है। इसका इसका जो आता है ख्वाबा यखीबू, और इसका मस्तर आता है खैबतन, इसका मतलब होता है मायूस होना, नामुराद होना, नाकाम होना, मुराद है वो नाकाम हो गया, वो नाकाम हो गया। असल में ये खायबा यकीबू था, लेकिन या जो है अलफ से रिप्लेस हो गई, क्योंकि खा के ऊपर फतह है और फतह की दोस्ती अलफ के साथ है, खायबा यकीबू था, लेकिन क्या बन गया, ख्वाबा यकीबू, ठीक है। तो इसको छोड़ दीजिए, अभी आपने नहीं किया, लेकिन आगे देखिए, ख्वाबा मन दसाहा, ये आपने मन किया हुआ है। मन क्या है यहाँ पे, अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो मौसूला है, जिसने जिसने मन सवालिया भी होते, इस्तवामिया, मन रब्बू का, तेरा रब कौन है, ठीक है। ये क्या है, सवालिया नहीं, ये मौसूला है, जिसने दस्सा, दस्सा भी फेले माजी है, इस जैसे खाबा फेले माजी था ना, अभी आपने किया नहीं है, दस्सा युदस्सी ये भी फेले माजी है, मस्तर इसका आता है तस, तस, तस जहन से निकल गया, सॉरी नहीं, जहन से निकल रहा, गलत ना हो जाए, तो इसका मस्तर इसी तरह आता है, तदसी या तो इस तरह से कुछ आता है, मुराद होता है कि खाक खाक में मिला देना, उसने खाक में मिला दिया, ठीक है। तो अगर आप गौर से देखेंगे तो देखिए, मन तो मौसूला है, समझ आ गया, ठीक है। फिर आपने कहा दस्साहा, दस्साहा आपने कहा फेले माजी, फिर आपने कहा दस्सा युदस्सी से, ठीक है, अभी आपने चूके किया नहीं है, हाँ मगर है, उसके साथ हाँ जमीर लगी है, और अब इस हाँ जमीर को आपने गौर व फिक्र करना, क्यों, क्योंकि यहाँ पढ़ चुके हैं, यहाँ पढ़ चुके हैं हाँ जमीर को, ठीक है। आपको पता है एक होता है हाँ, जब इस तरह की जमीर आती है, हु हुमा हुम, हा हुमा हुन्ना, का कुमा कुम, की कुमा कुन्ना, यी और ना, तो आपको देखना पड़ता है कि इससे पहले क्या अटैच है, इसम अटैच है, फेल अटैच है, हर्फ अटैच है। दस्सा मैंने आपको बता दिया फेल अटैच है, तो जब फेल अटैच है तो नंबर वन, एक तो ये कि ये मुतसल है, जमीर है ना, क्योंकि अटैच है। नंबर टू, क्या ये मरफू मुतसल है या मनसूब मुतसल है, आप कहेंगे मरफू तो हो ही नहीं सकती, मरफू में तो फेले माजी की गर्दान है, नसरा नसरा नसरू, नसरत पूरी गर्दान है, फ़ाला फ़ाला फ़ाउल फ़ालू फ़ाल, ठीक है। फिर आप कहेंगे ये मनसूब मुतसल है, ठीक है, मनसूब मुतसल है। अगर इससे पहले हाँ जमीन से पहले होता रब्बू हाँ, तो आप कहते कि ये मनसूब मजरूर मुतसल बिल इजाफत है, क्योंकि इससे मांग गया। और अगर आपका हर्फ अटैच होता, जैसे हम कहते हैं लहा लाम आ गया, ये हरूफ जारा, तो आप कहते कि ये जैसे कहा जाए मजरूर बहर्फ जर हो जाता, मजरूर मुतसल बहर्फ जर, ये होता है एक गौर व फिक्र का अंदाज, कि जब हा जमीर आई तो आपको अलर्ट होना चाहिए था, क्योंकि आप हा जमीर के बारे में पढ़ चुके हैं, जमायर आप डिटेल में पढ़ चुके हैं, आपको चेक करना था हा जमीर से पहले क्या लगा है। आपने कहा ओ दस्सा, दस्सा तो कोई इसम नहीं, कोई इसम की अलामत नहीं है, आप फौरन कहेंगे दस्सा युदस्सी, ये तो माजी लग रहा है, तो चाहे माजी हो, मुदारी हो, अमर हो, नहीं, लेकिन उसके बाद जो जो उसके साथ हा जमीर है, इसको हमें चेक करना, अटैच है, डिटैच है,
मुनफसल है मुतसिल, अगर मुनफसल है तो दो तरह से है, मरफू मुनफसल मनसूब मुतसिल। तो चूंकि ये मुतसिल है, मुतसिल तीन तरह से आती है, मरफू मुतसिल मनसूब मुतसिल मजरूर मुतसिल। मजरूर बिल इजाफत भी होती है और मजरूर बाहर फेजर भी होती है, ठीक है ना। इस तरह से आप इसको लौटाते हैं, फिर आपको समझ आता ओ ये है अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखिए इसीलिए इसका जो कहते हैं ना कि वक़्त ख्वाब मन दस्सा हा, क्या जो ये है ना, ये जो जमीर है ये नफ्स की तरफ जा रही है। हमने इससे पहले पढ़ा था ना, कद अफलाहा मन ज़क्काहा, कामयाब हो गया, तहकी काम हो गया जिसने तस्किया किया। हा हा का क्या, नफ्स का मुराद है। सेम इसी तरह ये हा की जमीर जो है वो नफ्स की तरफ जा रही है। फिर देखिए कज़बत, ये भी कज़बा युकज़िबु अल्हम्दुलिल्लाह, तकज़ीबुन उसका मस्दर आता है। बावे इंशाल्लाह आप तफ़ईल पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अभी आपने पढ़ा नहीं है इसलिए मैं इसके बारे में नहीं पढ़ूंगी, मैं नहीं बताऊंगी, क्योंकि कज़बा युकज़िबु आता है, तकज़ीबुन इसका मस्दर, तफ़ईल बावे तफ़ईल है, उसने झुटलाया, ठीक है। तो अब आप छोड़ दी, किसने झुटलाया, झुटलाने वाला कौन है, समूदो। अब ये इसका क्या है, समूदो क्या है, समूद जो है यानी फाइन, यानी समूद ने झुटलाया, समूद ने झुटलाया, ठीक है ना जी। शाबाश, किसको, बेतागुआ, बेतागुआ यानी बी अलग है हर्फ जर है, तगुआ, ये जो है ना सबब बता रही है, सबब बताई जा रही है कि समूद ने क्या किया, साली अलैहि सलाम थे ना, समूद ने छुटलाया किसको, बितगवा, अपनी सरकशी की वजह से। अब अगर आप ये पूरा देखें ना, बी तगुआ और हा, ये तीन चीजें हैं, ठीक है। बी की वजह से तगुआ, ये मजरूर है, वह हुआ मुदाफ भी और हा मुदाफ इलेही, अल्लाहु अकबर। और ये जो बी है ना, ये सबब बता रही है, सबब बता रही है, ठीक है, सबब के लिए आई है, बता रही है कि किस वजह से, सरकशी की वजह से। तो अब आप क्या कहेंगे, बी तगवा, क्योंकि ये जितने भी ना ईसा, इसी तरह हुदा, ये जो अलिफ मकसूरा होते हैं ना, जैसे ईसा मूसा तगवा, ठीक है, तो ये बेसिकली क्या, ये सारे मबनी ही की कैटेगरी में होते हैं, ठीक है। इनका इराब शो नहीं होगा, बी की वजह से है ये मजरूर, क्योंकि हमें पता है कि बी आ गया और बी हरफे जर है, ठीक है, इसी वजह से तगवा वा ये हो जाएगा इससे मजरूर, वा हुआ मुदाफ भी है और हा मुदाफ इलेही, हा मुदाफ इलेही, ठीक है ना। तो अगर यहाँ पे गौर से देखिए, कज़बत जुटला दिया समूद ने बेतगवा, अपनी सरकशी की वजह से, अपनी सरकशी की वजह से, ठीक है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अब आपको क्या सोचना चाहिए था, हा जमीर आई, अब आपको देखना चाहिए था हा जमीर किससे पहले अटैच थी, ठीक है। अगर ये इसम से पहले अटैच है तो आप कहेंगे कि मजरूर मुत्तसिल है, लेकिन क्या है, हर्फे जर है या बिल इजाफत है, चूंकि इससे पहले इसम अटैच है तो आप कहेंगे कि बिल इजाफत, मजरूर मुत्तसिल बिल इजाफत, ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे देखिए, इज़न बाएसा अश्का, इज़न बाएसा, असल में अब इंशाल्लाह यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ेंगे आगे जाके, ये भी इज बेसिकली, ये इज़न वैसे पढ़ा जा रहा है कि जैसे आपको पता है ये इज था, अलिफ और जाल के ना, जाल पे सुकून थी, ठीक है, और ये था इम्बासा, इम्बासा, लेकिन आपने एक रूल पढ़ा है ना कि ये इज था, जाल पे सुकून था और नून पे भी सुकून था, क्योंकि इम्बासा ये जो है ना, इम्बासा इसका जो हमजा था, हमजातुल वसल था, तो ये इसने तो अपनी अपना जैसे कहा जा अलिफ लिखा तो जा रहा लेकिन पढ़ा नहीं जा रहा, और जाल पे भी सुकून था नून पे भी सुकून था। जब दो साकिन जमा हो जाते हैं तो किसके साथ मिलाए जाते हैं, कसरा के साथ, इल्तिकाई साकिन है ना, दोनों को कसरा के साथ, इसीलिए इज़्म बाएसा कर, ये असल में क्या था, इज इम्बासा था, लेकिन कैसे पढ़ेंगे, इज़्म बाएसा, समझ आ रही है कि क्या हुआ, कसरा के साथ मिला दिया।
अल्हम्दुलिल्लाह। तो याद रखिए ये बेसिकली इस जो है वो ज़र्फ़े ज़मान है जो कि हिना के मायनों में इस्तेमाल होता है, जब जब, ठीक है, जब के मायनों में, ठीक है, ये ज़र्फ़े ज़मान है, ज़र्फ़े ज़मान है। इंशाल्लाह लेटर ऑन इसको देखेंगे। इम्बासा, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह आपका अभी आपने नहीं पढ़ा, इनफाला, ठीक है, यनफाल बाबी इनफ़ाल, बाबी इनफ़ाल अभी आपने पढ़ा नहीं है, लेटर ऑन इंशाल्लाह पढ़ेंगे। जैसे कहते हैं ना इनकसरा या इनकलबा, यनकलिबु इनकलाबुन, है ना, इम्बासा यम्बासु इम्बासुन, ठीक है, ये वही चीज है। तो ये बेसिकली इम्बासा है, ठीक है, ये भी मुजक्कर का सीगा है, ये एक अलग से बाब से आया है, तो ये मफूल है, ओ सॉरी फाइल है, ठीक है, ये फेल है इम्बासा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है उस कौम का शख्स सबसे बड़ा मतलब उस कौम का शख्स इज इन, जब इम्बासा जिसे कहा जाए उठा, बासा का मतलब होता है बासा उठाना, उस कौम का शख्स अशका, क्या अशका, अशका क्यों कहते हैं ना, सबसे बड़ा बदबख, यानी एक होता है हम कहते हैं ना अल्लाह ताला शिकवा भी सख्ती के लिए आता है, लेकिन अशका सबसे ज्यादा बदबख, सबसे ज्यादा कह लीजिए कि शकावत में बहुत ज्यादा, जैसे अफजल तफदील का सीगा है ना अशको, ठीक है, अफआला का वजन है, अफअल तफदील का सीगा है, सबसे बड़ा, सबसे जैसे कहा जाए बड़ा बतबक जो होता है अशका का ना, सईद, और एक होता है शकी, शकी हो एक वर्ड होता है, इसी से अशका बाबी अफआल से आ गया ये अशको, अशको। इसके बाद देखिए हा, हा की जमीर भी जा रही है ना, तो अब आप देखिए अशकोहा, तो ये अशका बेसिकली इसम तब्दील का सीगा, और हा जो है इसके साथ जमीर है जो कि आपको पता है अशका इसम है, मजरूर मुत्तसिल है, तो और मजरूर मुत्तसिल जैसे कहा जाए बिल इजाफत, सबसे बड़ा बदबक, सबसे बड़ा बदबक, ठीक है, उसका सबसे बड़ा बदबक उठा। तो यहाँ तक आपको उम्मीद से उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी कि अशका जो है ये बेसिकली मुदाफ भी है, इसम तफ्तील का सीगा भी है, और हा मुदाफ इलेही है, उसका सबसे बड़ा बदबख इज़म जब इम्बासा उठा, ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उम्मीद है कि बात समझ आ गई होगी। इसी तरह अगर आप सारी आयात को छोटी छोटी चीजें जो आप कर चुके हैं ना, फ़क़ौला, अब फा तो पढ़ा है कि ये तो अताफ का है, ठीक है, अब कौला किसकी एग्जाम्पल कह रही है, इलाह की, इलाह नहीं मुझे समझ नहीं आया, इलाह की एग्जाम्पल, इलाह की एग्जाम्पल पूछ रही है, तो इंशाल्लाह जी जो पढ़ी है, हाँ अगर आप सूरत अल बकरा में निकालेंगे ना इलाह आयत नंबर शायद 40 होगी या क्या, आई थिंक इसमें 40 आयत में होना चाहिए, इल्ला अलल खाशिन अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाकू, आई थिंक सो, या आई थिंक 40 कुछ आयत होगी उसमें, आप देखिएगा। हाँ यहाँ पे देखिए आयत नंबर, देखिए आयत नंबर 34 में देखिए, व इस कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इबलीसा। अब देखिए इल्ला, इल्ला के बाद जो इबलीसा है ना, अब ये क्या है, मुस्तस्ना, सब ने सजदा किया आदम को, सब ने सजदा किया, जितने भी फरिश्ते थे, इल्ली आदम, आदम को फसजदू, सब ने सजदा किया इल्ला इबलीसा, ये खारिज हो गया इल्ला इबलीसा से, ठीक है। तो ये जो इबलीसा है ये क्या हो जाएगा, ये आप कहेंगे मुस्तस्ना मिन्हु, इल्ला जिसे कहा जाए हरफे इस्तस्ना, और ये जो यहाँ पे बात हो रही ना अलमलाइकाता, ठीक है, कि क्या किया है यहाँ पे, जो सजदे की बात हो रही कि सब ने सजदा किया, तो मलाइकाता यहाँ पे देखिए उस जुदू, यहाँ पूरा ये मुस्तस्ना, मुस्तस्ना जिसे कहा जाए मिनहू है, क्योंकि तमाम फरिश्ते सजदा कर रहे हैं ना, सजदे पे काम हो रहा है ना, सिवाय इबलीस के, इबलीस, इबलीस जो है उस काम से निकल रहा है, तो फरिश्ते क्या करें, क्या करें, उस जुदू सजदा कर रहे हैं, ठीक है, तो सबने सजदा किया, तो कौन निकल गया, ये इबलीस निकल गया, ठीक है। तो उम्मीद है बात समझ में आया। किसी तरह बहुत आता है अल्लाह का, मुझे जो आयत याद आ रही थी कि हम मेरे जहन से निकल गई, आई थिंक इल्ला अलल खाशीन वाली आयत में भी यही आता है, तो
तो उसमें भी अगर आप देखेंगे कि एक तो मुस्तस्ना मिन्हु मेंशन होता है, प्लस ये कि वो जुमला भी मुस्बित हो। तो एनी हाउ इंशाल्लाह थोड़ा सा अगर आप उसको गौर फिक्र करेंगे तो आपको इंशाल्लाह पता समझ आ जाएगा। तो इंशाल्लाह थोड़ा सा इस पे प्रैक्टिस कीजिएगा, अल्लाह ताला आसानी कर दे। हाँ यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे आ गया इल्ला व इन्नहा, यानी ना वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशीन। ठीक है, अब ये अला की वजह से इल्ला, यहाँ पे देखिए इल्ला वैसे ये क्या है, हालत नसब में होता, लेकिन आपको पता है कि यहाँ पे आला आ गया, अला की वजह से ये हालत जर में चला गया। ठीक है, तो ये भी बताया जा रहा है कि इन्नहा हा की जमीर किस किसकी तरफ जा रही है, सलाह की तरफ जा रही है। लकबीरतुन मुश्किल है, अल्बत्ता बहुत मुश्किल है, इल्ला अलल खाशीन सिवाय खाशीन के। तो इल्ला हर्फ इस्तिस्ना हो जाएगा। इसकी थोड़ी और भी डिटेल है जो मैं अभी आपको नहीं बताना चाह रही हूँ, लेकिन आप इतनी सी बात इंशाल्लाह अगर जहन में रखेंगे और थोड़ा सा गौर व फिक्र करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बात और क्लियर हो जाएगी। और डिटेल है चूँकि अभी हम इसी पे रहेंगे, इसलिए कि फिर अगर ज़्यादा हम डिटेल देंगे तो फिर हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के लिए मतलब मुश्किल हो जाए। लेटर ऑन इंशाल्लाह जब हम थोड़ा सा अफाल को पढ़ लें फिर इंशाल्लाह मैं आपको और इसके हवाले से जो और इंफॉर्मेशन है, मगर ये इतना इनफ भी है, इतना कोई मसला नहीं है आपको समझने में। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह नॉट ऑलवेज ये नसबी हालत में होगा, लेकिन जब कब नसबी हालत में होगा, जब जुमले में मुस्तस्ना मिन्हु मेंशन हो और फिर जुमला भी मुस्बत हो। ठीक है, चलिए जजाक अल्लाह खैर, बारक अल्लाह फीक, अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक दे दे। उम्मीद है कि लेसन समझ आ गया होगा, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर आप इस तरह से प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपके लिए आसान होगा। आप लहुम पढ़ चुके हैं, रसूलुल्लाह ही पढ़ चुके हैं, ना कतल है, आपको पता चल रहा है कि क्या क्या आ रहा है, ये सब आप पढ़े हुए। यहाँ पे कोई वर्ब नहीं है, अल्लाह की ऊँटनी, अल्लाह का रसूल, सारे आपके मुरक्कबात आ रहे हैं, फिर वसुकिया। ठीक है, तो फिर आप उसको इंशाल्लाह आसानी से कर सकते हैं ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस सुखिया है जिसे कहा जाए उसको भी आसान है कि आप स्टैंडिंग फतह के साथ आ, ये भी आपका पूरा मुदाफ मुदाफिल है। ठीक है, तो इंशाल्लाह थोड़ा सा इसको गौर करेंगे तो इंशाल्लाह आप कर लेंगे। ठीक है, चलिए जजाक अल्लाह खैर, बारक अल्लाह फी, इंशाल्लाह यहीं पे कंप्लीट करते हैं। आपका होमवर्क ये कि आप अपनी जो भी रेसिटेशन करते हैं, यानी जो अभी आज आपकी आपकी जितनी भी आयात मैं करवा सके करवाया, रेस्ट ऑफ द आयात आप खुद करके आप भेजें अपने होमवर्क, इंशाल्लाह आपकी सिस्टर चेक करेंगे जितना जैसे मैं करवा रही हूँ। मैं नहीं कह रही कि आप और उसमें डेप्थ में जाएं, जितना मैं आपको जैसा करवा रही हूँ आप वैसे ही साथ साथ चलें। और फिर उसके बाद क्या है कि आप जो अपनी डेली बेसिस पे जो भी रेसिटेशन करते हैं उसमें अगर जो अल्फाज पढ़ चुके हैं उस पर गौर व फिक्र कीजिए, स्पेशली आज के जो टॉपिक मंसूबात को देख रहे हैं उसमें गौर व फिक्र कीजिए। कोई नसबी हालत में आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है, क्या वजह है, क्या ये हाल बन रहा है, क्या ये मफाइल खमसा है, क्या ये लैसा की खबर आ रही है, क्या ये जिसे कहा जाए अफाल नाकिसा की खबर है, लाई नफी जिन्स का ऐसे में क्या है, क्यों ये नसबी हालत में। हमें तो पता है कि कुल जितने भी जिसे कहा जाए असमा होते वो हालत रफा में होते हैं, तो नसब में जाने का तो रीजन है, तो इनमें से तो कोई ना कोई एक होगा, फिर आप इस तरह से एनालिसिस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए और अपनी रेसिटेशन भेजिएगा आयत नंबर जो भी 10 से लेकर इंशाल्लाह 15 तक। जजाक अल्लाह खैर, बारक अल्लाह फीक, रब्बना तकबल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लम अला नबीयिना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاك الله خير بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.